रोज रोज यहाँ फंसे फंसे तंग आ गया हूँ। हैं? तुम यहाँ क्यों पड़े हो? हटो, रास्ता रोक रखा है। नहीं हिलूंगा, मैं थक गया हूँ। इस आलसी से मत उलझो, फेफड़ा हमें जल्दी करने को कह रहा है। ठीक है, आज तुम्हें छोड़ देता हूँ। चलो हम नीचे वाले रास्ते से चलते हैं। हद हो गई, मैं रोज ओवर टाइम करता हूँ, मुंह खुला रखता हूँ, जबकि नाक मजे से आराम करती है। तो क्या करें? अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमारा होस्ट का दम घुट जाएगा। लेकिन हमें ये सारा काम मुफ्त में नहीं करना चाहिए। होस्ट को पता चलना चाहिए कि हम कितने थक चुके हैं। कोई आइडिया है? चलो इसका मेकओवर कर देते हैं, तब इसे समझ आएगा। मैं दिन ब दिन बदसूरत क्यों होता जा रहा हूँ।